Hello, my dear friends, welcome you all. Now, in this session, we are going to start the psychometric terms. ये psychometric जो terms है या फिर meaning of psychometry, ये तीन lecture में cover होगा. So, this is your lecture number first. So, my dear friends, इन टोटल तीन लेक्चर में साइकोमेट्रिक टर्म्स के इन टोटल तीन लेक्चर में लेक्चर नंबर फर्स्ट इज दिस एंड इसके बाद लेक्चर नंबर सेकंड होगा एंड लेक्चर नंबर थर्ड होगा. इन तीनों के तीनों लेक्चर नंबर्स में वी आर गोइंग टू स्टडी दैट कि व्हाट इज द रियल मीनिंग ऑफ साइकोमेट्री एंड व्हाट इज द साइकोमेट्रिक टर्म्स. सो लेट्स स्टार्ट विद की मीनिंग ऑफ साइकोमेट्री कि व्हाट इज द मीनिंग ऑफ साइकोमेट्री first of all, and then after that we are going to consider that what is different types of psychometric terms and all. So first of all psychometry ki what is the meaning of psychometry. So psychometry is the branch of science which deal with the properties of moist air. So it is the branch of science. It is the branch of science which deals with property of moist air. Okay, so psychometry is the branch of science which deal with the property of moisture. ab ye moisture kahan se aaya, my dear friends, air conditioning jo first lecture tha under air conditioning mein, air conditioning is your second section of our subject. Our subject is what? Refrigeration and air conditioning, that means RAC. So first section gonna be covered and this is your second section, AC, that means air conditioning. So under air conditioning topic, the working fluid is nothing but your air or your atmospheric air or your moist air. Okay na? Or your moist air. And moist air or atmospheric air is nothing but your homogeneous mixture. Okay na, homogeneous mixture of what? First one is your water vapor and second is your dry air. Okay, so first one is your water vapor and second one is your dry air, and this water vapor in two form, either in saturated form or in what? Or in superheated form. Okay na, or in superheated form. And dry air is a mixture of what? Nitrogen, oxygen, hydrogen, carbon dioxide, etc. So my dear friends, this air or atmospheric air or moist air ki jo study ki jati hai wo kiske andar ki jati hai, wo aapke psychometric ke andar ki jati hai. So your psychometry is nothing but what? It is a branch of science which deals with property of moist air, and your moist air is what? Your moist air is either is your air or atmospheric air or moist air, and this is nothing but a homogeneous mixture of water vapor and dry air. So my dear friends, this psychometry is having different types of terms. So how many types of terms we gonna be studied out? Let's consider it. Okay, so there are various type of psychometric terms are there. So in this lecture we gonna be observe that ki how many types of psychometric terms which we are going to study. So first terms is your specific humidity or absolute humidity or humidity ratio. So first is your specific humidity
और एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी और ह्यूमिडिटी रेशियो, ओके ना, ह्यूमिडिटी रेशियो, इज इट राइट? एंड सेकेंड साइकोमेट्रिक टर्म्स इज नथिंग बट रिलेटिव ह्यूमिडिटी, सेकेंड वन इज योर रिलेटिव ह्यूमिडिटी, ओके? एंड दिस रिलेटिव ह्यूमिडिटी इज रिप्रेजेंटेड बाय आर एच और रिप्रेजेंटेड बाय फाई, ओके? एंड दिस रिलेटिव ह्यूमिडिटी इज वेरी इंपॉर्टेंट, ओके माय डियर फ्रेंड्स? एंड थर्ड साइकोमेट्रिक टर्म्स इज ड्राई बल्ब टेम्परेचर, ओके? ड्राई बल्ब टेम्परेचर विच इज रिप्रेजेंटेड बाई डीबीटी इन शॉर्ट फॉर्म, ओके? डीबीटी इन शॉर्ट फॉर्म। एंड फोर्थ साइकोमेट्रिक टर्म्स इज वेट बल्ब टेम्परेचर, वेट बल्ब टेम्परेचर, ओके? एंड विच इज डिनोटेड बाई डब्ल्यू बी टी, ओके? एंड नेक्स्ट टर्म्स इज योर, नेक्स्ट टर्म्स इज योर ड्यू पॉइंट टेम्परेचर, ड्यू पॉइंट टेम्परेचर, एंड दिस इज रिप्रेजेंटेड बाय डीपीटी, ओके? एंड नेक्स्ट टर्म इज योर व्हाट, इंथैल्पी ऑफ मॉइस्ट एयर, नेक्स्ट टर्म्स इज योर इंथैल्पी, इंथैल्पी ऑफ मॉइस्ट एयर। एंड अगेन नेक्स्ट टर्म्स इज योर डिग्री ऑफ सैचुरेशन, डिग्री ऑफ सैचुरेशन, डिग्री ऑफ सैचुरेशन और परसेंट ह्यूमिडिटी, परसेंट ह्यूमिडिटी, ओके ना, परसेंट ह्यूमिडिटी विच इज डिनोटेड बाय म्यू। एंड व्हाट इज इट्स फॉर्मूला? ओमेगा अपॉन ओमेगा एस, ओके? एंड आई विल टेल यू दैट व्हाट इज द रियल मीनिंग ऑफ दिस ओमेगा। एंड अंडर दिस टॉपिक, एंड अंडर दिस टॉपिक वी गोना बी कंसीडर अ यूनिक फॉर्मूला नेम्ड एज अपजॉन्स फॉर्मूला, ओके? अपजॉन्स फॉर्मूला। And this formula is very important for state PSC or SSC JEE or ESC. That means IES, IES or state PSC or SSC JEE. This formula is very important for this examination as well as GATE also. So my dear friends, there are total 7 psychometric property and psychometric terms which we are going to deal with these 3 lecture, and this is your lecture number first, and in the next lecture number second again some property is gonna be discussed, and next in lecture number third these whole property with Apajohn's formula gonna be clear and gonna be discussed. So my dear friends, let's start with a very first psychometric terms with specific humidity, or it's called absolute humidity, or it's called humidity ratio. So let's start with this topic, okay? So my dear friends, in this lecture we gonna be start with our very first topic, and our very first topic is nothing but what is specific humidity, specific humidity, what is the real meaning of specific humidity or absolute humidity, or absolute humidity or humidity ratio, okay na, humidity ratio. So let's start with this topic, a specific humidity or absolute humidity or humidity ratio. So my dear friends, first of all we can write the definition, okay? We start with this definition, what is the
रियल मीनिंग ऑफ स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी और एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी और ह्यूमिडिटी रेशियो अंडर साइकोमेट्रिक टर्म्स. सो इट इज डिफाइंड एज, इट इज डिफाइंड एज a ratio of mass of water vapor, okay, mass of water vapor presence in per kg of ड्राई एयर. मतलब कहने का मतलब ये है कि एक केजी ड्राई एयर में कितना मास ऑफ वाटर वेपर प्रेजेंट है, उसी को बोला जाएगा स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी और एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी और ह्यूमिडिटी रेशियो. माय डियर फ्रेंड्स, इन क्वेश्चन, इन गेट एग्जामिनेशन, इन क्वेश्चन आपको क्वेश्चन में स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी भी दे सकता है या फिर एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी भी दे सकता है या फिर ह्यूमिडिटी रेशियो दे सकता है. अगर ये तीनों टर्म्स में से कोई भी एक टर्म्स दिया हो तो आपको यही समझना है कि एक केजी ड्राई एयर में कितना मास ऑफ वाटर वेपर है. ओके, दैट इज ड्राई एयर का कितना परसेंट मॉइस्चर मौजूद है वही ह्यूमिडिटी होती है. इज इट राइट ना? So, my dear friends, if we have to take some volume, if we have to take some volume under which, this is our any volume, under which 1 kg of your dry air are present, ठीक है? तो 1 kg of your dry air, this is your 1 kg of dry air presence in this system. Here 1 kg of dry air, this is your 1 kg of dry air. And in this section of 1 kg of dry air, this is your 1 kg of dry air, that means MA, mass of air. At which pressure? At pressure PA. So, for 1 kg of dry air at a specific volume is considered as a mass of air at the pressure of PA. And in this system, how much amount of mass of water vapor gonna be present? So, this red point is nothing but what mass of water vapor present in this volume at this pressure. That means mass of water vapor presence. Okay, now. So this is gonna be mentioned here. And now again, let's move one step further. So my dear friends, here this volume is considered as a volume of air or volume of vapor. क्योंकि इस वॉल्यूम में पूरा का पूरा सेक्शन कवर हुआ है इस वॉल्यूम ऑफ ड्राई एयर से, और पूरा का पूरा ये सेक्शन कवर हुआ है वॉल्यूम ऑफ वेपर से. तो इस वॉल्यूम को हम VA से भी लिख सकते हैं और हम मास ऑफ वेपर के भी वॉल्यूम से मेंशन कर सकते हैं. इज इट राइट? एंड अगर ये पूरा का पूरा सिस्टम टेम्परेचर टी पे है तो इस ड्राई एयर का जो टेम्परेचर होगा TA होगा एंड इस वेपर का जो टेम्परेचर होगा वो क्या होगा TB होगा. एंड ये सारे के सारे जो भी टेम्परेचर मैंने यहाँ मेंशन किया है वो आपस में क्या होंगे इक्वल होंगे. सो टी इज इक्वल टू TA और इक्वल टू TB. So as per Dalton law of partial pressure, this total pressure
इज नथिंग बट पी ए प्लस पी वी, इज इट राइट ना? पी ए प्लस पी वी, दिस टोटल प्रेशर इज जस्ट इक्वल टू पी ए प्लस पी वी. वाई? बिकॉज दिस पी वी इज एट मास ऑफ वेपर. मास ऑफ वेपर के लिए ये पी वी है और मास ऑफ एयर के लिए ये पी ए है. ठीक है, तो ये दोनों इसी वो फिक्स वॉल्यूम में ये लाई कर रहे हैं. तो अगर टोटल प्रेशर इस सिस्टम का निकाला जाए, किस सिस्टम के लिए, इस वॉल्यूम के लिए अगर टोटल प्रेशर हम फाइंड करें, तो इसमें क्या है, मास ऑफ एयर का भी प्रेशर कंसीडर किया जाएगा और मास ऑफ वेपर का भी कंसीडर किया जाएगा प्रेशर. सो टोटल प्रेशर, दैट मीन्स योर पी इज नथिंग बट पी ए प्लस पी वी. दिस इज राइट. So my dear friends, we can plot this system over TS scale. We can plot this system over TS scale. First of all, so here this is your T scale. This is your T scale and this is your S scale. And we are going to plot this system over saturation curve. Because mass of vapor as well as mass of air both are present. Okay, my dear friends. अगर mass of vapor को consider किया जाए तो ये है vapor region, ये है पूरा का पूरा vapor region, ये है liquid region and ये है gas region. तो mass of इस vapor को अगर हम draw करें तो this is our pressure scale, this is our pressure scale. एंड यहीं पे ये पूरे के पूरे सेक्शन में आपका मास ऑफ वेपर लाई करेगा, दैट मींस पीवी. ओके, एंड अगर हम उसके बाद मास ऑफ एयर के बारे में कंसीडर करें तो उसके लिए जो प्रेशर आपका होगा वो क्या होगा, कुछ इस तरीके से होगा. इज इट राइट? एंड यहां पे ये जो प्रेशर होगा वो किसके कारण होगा, वो मास ऑफ एयर के कारण होगा. और यहाँ पे ये जो प्रेशर होगा वो किसके कारण होगा, मास ऑफ वेपर के कारण होगा. इज इट राइट? एंड अगर हम कंसीडर करें सो माय डियर फ्रेंड्स, दिस पॉइंट इज नथिंग बट योर वेपर टेम्परेचर, और दिस वेपर टेम्परेचर इज जस्ट इक्वल टू योर व्हाट, योर फाइनल टेम्परेचर ऑफ द सिस्टम. So this diagram is plot only for vapor because dry के लिए हम कोई phase देख नहीं सकते. Okay? Is it clear ना? Dry के लिए हम कोई भी phase नहीं देख सकते. क्यों नहीं देख सकते? Due to freezing point negative में होता है. My dear friends, ये भले mass of air के कारण, इस mass of air के कारण, यहाँ पे देखिए, इस mass of air के कारण ये मैंने भले ही ये प्रेशर लाइन लिखा है, लेकिन यहाँ पे मैंने पी ए नहीं लिखा है. ये भी जो प्रेशर लाइन है ये किसके लिए है, ये पीवी के लिए है. सो माय डियर फ्रेंड्स, ये जो सिस्टम मैंने ड्रॉ किया है, ये केवल वेपर के लिए ही कंसीडर किया जाएगा. एयर के लिए क्यों नहीं कंसीडर किया जाएगा? केवल वेपर के लिए कंसीडर किया जाएगा, एयर के लिए नहीं कंसीडर किया जाएगा. क्यों नहीं एयर के लिए कंसीडर किया जाएगा? क्योंकि एयर जो आपका यहाँ पे, ये जो एयर है यहाँ पे, ये जो एयर है वो किस फॉर्मेट में है, वो निगेटिव टेम्परेचर में है, निगेटिव टेम्परेचर पे है, दैट मीन्स 0 डिग्री से नीचे है. और अगर निगेटिव टेम्परेचर पे होता है तो हम अपने सेचुरेशन कर्व पे किसी भी चीज को ड्रॉ नहीं कर सकते. इज इट राइट ना? तो ये पूरा का पूरा आपका वेपर प्रेशर लाइन है. इज इट राइट? ये पूरा का पूरा आपका वेपर प्रेशर लाइन है. सो अगेन इन दिस लेक्चर, बाय विच सिंबल वी कैन रिप्रेजेंट आवर स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी और एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी और ह्यूमिडिटी रेशियो. बाय ओमेगा वी कैन रिप्रेजेंट दिस टर्म, आवर स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी और एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी और ह्यूमिडिटी रेशियो. तो बाई ओमेगा वी कैन रिप्रेजेंट इजिली. सो माय डियर फ्रेंड्स, एज पर एनालिसिस वी कैन राइट द वैल्यू ऑफ ओमेगा.
द वैल्यू ऑफ ओमेगा इज नथिंग बट व्हाट इज जस्ट इक्वल टू मास ऑफ वेपर प्रेजेंट इन पर केजी ऑफ मास ऑफ ड्राई एयर. दैट मीन्स दिस, दैट मीन्स केजी ऑफ वाटर वेपर, केजी ऑफ वाटर वेपर दैट मीन्स मास ऑफ वाटर वेपर, मास ऑफ वाटर वेपर डिवाइडेड बाई मास ऑफ दैट मीन्स केजी ऑफ ड्राई एयर. सो योर स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी ओमेगा और एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी ओमेगा और ह्यूमिडिटी रेशियो ओमेगा इज रिप्रेजेंटेड बाई द रेशियो ऑफ मास ऑफ वेपर विद रिस्पेक्ट टू मास ऑफ एयर. एंड माई डियर फ्रेंड्स, फॉर योर ड्राई एयर, फॉर ड्राई एयर, फॉर ड्राई एयर हेयर एज पर आइडियल गैस लॉ पी वी ए इज जस्ट इक्वल टू एम ए आर ए टी ए. दिस इज योर इक्वेशन नंबर फर्स्ट, इज इट राइट? एंड फॉर वॉटर वेपर, एंड फॉर वॉटर वेपर, ठीक है, एंड फॉर वॉटर वेपर वी कैन राइट दिस फॉर्मूला एज अ मास ऑफ वेपर, वॉल्यूम ऑफ वेपर, वॉल्यूम ऑफ वेपर इज जस्ट इक्वल टू मास ऑफ वेपर, आर ऑफ वेपर एंड टी ऑफ वेपर. ठीक है, मतलब किस रीजन की बात हो रही है यहाँ पे? यहाँ पे ये मास ऑफ वेपर इस रीजन की बात हो रही है, मास ऑफ वेपर इस रीजन की बात हो रही है. सो बाय द यूजिंग ऑफ दिस इक्वेशन फर्स्ट एंड सेकंड, बाय द यूजिंग ऑफ दिस इक्वेशन फर्स्ट एंड सेकंड, व्हाट वी कैन राइट? वी कैन राइट इजिली दैट कि पी वी, वी कैन राइट इजिली दैट कि पी वी, ओके, एंड वी वी is divided by PA, VA and it's just equal to mass of vapor, R of vapor, T of vapor and it's divided by mass of air, R of air and T of air. Okay? So, here as per equation, this value is gonna be same. That means mass of volume of air is just equal to volume of vapor. So we can cancel out these both term. Okay. As well as here, temperature of air is just equal to temperature of vapor. So again, we can cancel out this term. Okay, my dear friends. So finally, we can get our equation like that. What? This RA and PV is divided by this RV and PA is just equal to mass of vapor upon mass of air is just equal to omega. Okay, is just equal to omega. And this is your equation number third. Is it right? And where your R is nothing but R bar that divided by molecular weight. Is it clear? And my dear friends, what is the value of your R bar? What is the value of your R bar? Your R bar value for air is 8.313 upon your molecular weight. Okay, na? Your molecular weight. So your R bar value is this and your molecular weight for air is what? Molecular weight for air is 29. So the final value of R is, the final value of R is nothing but what? 8.314 divided by 29. And this R value is for dry air. As well as we can write the RB value. The RB value is similarly we can write as what? This. And this is the molecular weight of your vapor. 18. So these both value we gonna be easily find out here. This both value gonna be this and this. Okay. Ye dono value hame mil chuki hain.
दैट मीन्स ये दोनों वैल्यू हमें मिल चुकी हैं। अब हमें वेपर प्रेशर एंड प्रेशर फॉर एयर के बारे में और एनालिसिस करनी है, दैट मीन्स कैलकुलेशन करना है। ओके माय डियर फ्रेंड्स, तो अब हमें थोड़ा सा स्पेस की जरूरत पड़ेगी। सबसे पहले तो स्पेस कंसीडर किया जाए, उसके बाद और एनालिसिस करेंगे हम। सो माय डियर फ्रेंड्स, तो सबसे पहले हम स्पेस को कंसीडर करते हैं एंड नेक्स्ट, तो ये है हमारे पास स्पेस। सो एज पर दिस इक्वेशन, एज पर दिस आर ए पी वी अपॉन आर बी पी ए इज जस्ट इक्वल टू मास ऑफ वेपर अपॉन मास ऑफ एयर इज जस्ट इक्वल टू ओमेगा। तो एज पर दिस आर ए वैल्यू, हम आर ए की वैल्यू को पुट करेंगे और आर बी की वैल्यू हमने क्या निकाली थी, 8.313 डिवाइड बाई 18 हमने निकाला था ये आर बी की वैल्यू। तो इनको यहाँ पे पुट करेंगे तो आर ए की वैल्यू हमारी हो जाएगी 8.313 डिवाइडेड बाई 29 एंड इनटू योर पी वी वैल्यू एंड 8.313 डिवाइडेड बाई 18 इज डिवाइडेड टू पी ए वैल्यू इज जस्ट इक्वल टू दिस मास ऑफ वेपर एंड मास ऑफ एयर इज जस्ट इक्वल टू ओमेगा। So after the cancellation of these all the values, after the cancellation of these all the values, we can consider as that 0.622 PV upon PA is just equal to mass of vapor upon mass of air is just equal to your omega value. So this is your standard value and this is your standard value for your स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी और एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी और ह्यूमिडिटी रेशियो। सो एज पर डाल्टन लॉ, हमने डाल्टन लॉ के का इक्वेशन क्या लिखा था, डाल्टन लॉ पार्शियल प्रेशर का, कि दिस टोटल प्रेशर इज जस्ट गोना बी इक्वल टू द समेशन ऑफ वेपर प्रेशर एंड ड्राई एयर प्रेशर। सो वी कैन सब्स्टिट्यूट हियर। सो अगेन आई नीड सम स्पेस एंड then further we move ahead for final equation. तो हमारा final equation या तो क्या है, हमारा final equation या तो क्या है इस omega के लिए, ये mass of vapor upon mass of air है, या फिर 0.622 PV upon PA है, या फिर इस PV upon PA को हम इस final equation से भी replace कर सकते हैं, मतलब बाय द यूजिंग ऑफ डाल्टन लॉ ऑफ पार्शियल प्रेशर से हम इस वैल्यू को रिप्लेस कर सकते हैं और एक और फाइनल वैल्यू हम लिख सकते हैं इस ओमेगा की, कि ओमेगा इज जस्ट इक्वल टू एम बी अपॉन एम ए और इज जस्ट इक्वल टू 0.622 पी वी अपॉन पी ए और इट्स वैल्यू गोना बी जस्ट इक्वल टू 0.622 पी वी अपॉन वॉट पी टी PT माइनस PV, ये भी हम लिख सकते हैं। सो दिस इज योर फाइनल वैल्यू, दिस इज योर फाइनल वैल्यू एंड दिस वैल्यू इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड बाय द ऑब्जर्वेशन ऑफ दिस वैल्यू वी कैन इजिली राइट दैट कि दिस ओमेगा, दैट मीन दिस स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी और दिस एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी और दिस ह्यूमिडिटी रेशियो इज अ फंक्शन ऑफ नथिंग बट वेपर प्रेशर। ये वेपर प्रेशर का ही केवल एक फंक्शन है, हम इजीली ये चीज हम ऑब्जर्व कर सकते हैं कि जितना वेपर प्रेशर हमारा ज्यादा होगा उतना ही स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी हमारी उतनी ही ज्यादा होगी, या फिर हमारी उतनी ही ज्यादा एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी होगी या फिर ह्यूमिडिटी रेशियो होगा। कहने का मतलब इसका क्या है कि जितना मास ऑफ वेपर हमारे सिस्टम में ज्यादा होगा, दिस इज योर सिस्टम एंड मास ऑफ वेपर इज रिप्रेजेंटेड बाय दिस रेड आइकन, तो अगर जितना ही मास ऑफ वेपर अगर इस सिस्टम का हम बढ़ाते जाएंगे तो इसका मतलब क्या है कि मास ऑफ वेपर फॉर दिस सिस्टम अगर बढ़ता गया तो मास ऑफ वेपर प्रेशर फॉर दिस सिस्टम भी इंक्रीज होगा। दैट मीन्स कि ये ओमेगा वैल्यू फॉर द सिस्टम गोना बी इंक्रीज्ड। Only the simple meaning is that कि अगर आपके सिस्टम में जितना ही ज्यादा हम वेपर मास ऑफ वेपर को हम ऐड करेंगे
उतना ही ज्यादा वेपर प्रेशर इंक्रीज होगा, उतना ही ज्यादा उस सिस्टम में स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी इंक्रीज होगी। सो माय डियर फ्रेंड्स, दिस इज द वेरी इजी फिनोमेना अंडर साइकोमेट्रिक टर्म्स एंड नेम्ड एज स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी और एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी और ह्यूमिडिटी रेशियो। एंड इन नेक्स्ट लेक्चर, लेक्चर नंबर सेकेंड, वी गोना बी स्टडी ओवर व्हाट रिलेटिव ह्यूमिडिटी एंड dry bulb temperature and wet bulb temperature. What is the real meaning of relative humidity and what is the real meaning of dry bulb temperature or wet bulb temperature? और इनके physical significance को देखेंगे कि for the example कि अगर मटके में पानी रखा है तो वो क्यों ठंडा हो जाता है, कपड़ा क्यों सूख जाता है, या फिर तौलिया रूम में रखा हो तो वो क्यों सूख जाता है, या फिर कूलर कैसे कूलिंग इफेक्ट को जनरेट करता है, ये सब पूरी की पूरी हम लेक्चर नंबर सेकेंड में देखेंगे बिल्कुल प्रैक्टिकल फॉर्म में। So my dear friends, all the best for your examination. Have a nice day and thank you.